क्या आपको पता है, जब पृथ्वी पर पानी था ही नहीं तो पहली बार यहां बारिश कैसे हुई थी? दरअसल ये बात है, आज से 4 अरब साल पहले कि जब हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ था, जन्म के बाद बहुत सारे उल्का पिंड पृथ्वी से टकरा रहे थे और उन्हीं उल्का पिंडों में से किसी पर पानी था। यही पानी जाकर चट्टानों के अंदर समा गया और धीरे धीरे समय के साथ ज्वालामुखी फटने लगे। ज्वालामुखी की गर्मी की वजह से चट्टानों के अंदर मौजूद पानी वेपोराइज होकर पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में जमा हो गया। कुछ सालों बाद जब पृथ्वी ठंडी हुई तो बादलों के रूप में जमा पानी बारिश के रूप में गिरने लगा और ये बारिश 1 या 2 दिन नहीं बल्कि 10 लाख सालों तक चली थी। ये बारिश इतनी भयानक थी जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 400 करोड़ साल पहले के समुद्र आज भी वैसे ही हैं और आज भी पृथ्वी के महासागरों ने धरती का 71% हिस्सा कवर कर रखा है।